वेलकम टू आवर चैनल ऑल इन वन हंटिंग। आज मैं आपको कुछ नया दिखाने वाला हूँ। आज इंडियन नेशनल क्लैश कम्युनिटी की तरफ से हमने एक फ्रेंडली वॉर ऑर्गेनाइज़ कराई है और इसमें इस फ्रेंडली वॉर में बहुत ही खास है। इसका नाम अप्रैल स्मैश दिया गया है, जो कि इंडियन क्लैश कम्युनिटी के ऑर्गेनाइज़र हैं उनके द्वारा बनाया गया है। ये ऑर्गेनाइज़ किया गया है जिसमें 5 टाउन हॉल 13, 5 टाउन हॉल देख सकते हैं, 5 टाउन हॉल 13, 5 टाउन हॉल 12, 5 टाउन हॉल 11, 5 टाउन हॉल 10, 5 टाउन हॉल 9 से लेकर 13 तक के बेसिस हैं इसमें। और सबको मिरर अटैक, मतलब कि अगर आप TH9 है तो TH9 पे अटैक करना है, TH10 है तो TH10 पे अटैक करना है, ऐसे करके अटैक करना है। और देखते हैं। और इसमें मैं मेनली ये दिखाना चाहता हूँ आज की इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैं TH9 की अटैक स्ट्रेटजी ज़्यादा दिखाऊंगा। ये वीडियो 5 पार्ट्स में होगी और TH9 की आज वीडियो दिखाऊंगा। वैसे ऊपर अभी एक अटैक चल रहा है, यहाँ पे जैद भाई कर रहा है, 13 सुमित पे अटैक कर रहा है। तो अभी मैं आपको TH9 की 5 बेस्ट अटैक स्ट्रेटजी दिखाऊंगा, जो कि 5 आउट ऑफ 5 हमने लास्ट के बंदे जो 5 बंदे ने 3 स्टार अटैक्स किया है। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं गाइस। तो सबसे पहले मैंने अटैक किया है क्वालिटी आईडी से, अपनी TH9 की आईडी से। इस पेज पे तो चलते हैं, देखते हैं इसका रिप्ले। तो इसमें मैंने किया है बस एक विदम यूज़ किया है, और गोहो इसको नहीं बोल सकते हैं, टैंक करने के लिए हम गोहो बोल सकते हैं, बट मेनली हॉग है, ये हॉग है, मेनली हॉग अटैक है। तो थोड़ा सा 2 स्पीड में नहीं देखेंगे अभी थोड़ा सा फनलिंग टिप्स आपको दे दूँ। फनलिंग टिप्स में यही है कि आपको फनल करते हुए, उस साइड पे फनल करते हुए CC को लेना है, क्वीन को लेना है। CC एंड क्वीन इज़ मस्ट। CC को लेना है, क्वीन को लेना है, कम से कम एक विज़ार्ड टावर अपने हीरो से, प्लस में एक गोइलम और एक पिक्का नहीं भी ले तो चलेगा। एक गोइलम, आपके 2 हीरोज़, आप चाहें तो 1-2 हीलर्स यूज़ कर सकते हैं, प्लस 1 रेज स्पेल। इससे आपको क्या क्या लेना है? फर्स्ट थिंग आपको एक विज़ार्ड टावर, दूसरा थिंग आपको क्वीन, तीसरा CC। इन तीनों चीज़ को लेना है। यहाँ पे मैंने देखिए क्या किया, देखते हैं थोड़ा। पहला विज़ार्ड टावर डाउन, यहाँ पे मैंने एक जंप स्पेल डाली, ये मोर्टार डाउन, देन क्वीन जाएगी इस पे, देन क्वीन जाएगी इस पे। यहाँ से CC ल्यूर हो गई है। CC ल्यूर हुई जैसे ही मैंने पॉइजन डाल दिया, जब पॉइजन वहाँ पे डाला जहाँ पे किंग पहुँचा था, किंग की एबिलिटी थी वॉल क्राई, स्केलेटन सब खत्म। अभी पॉइजन से ये भी ख़त्म, विच भी ख़त्म। अब देखिए, अब क्वीन जो है वो इसको टारगेट कर रही है और हमारे पास बचा हुआ ये एक मिनट, तो इसको भी मैंने ले लिया। मतलब मैक्सिमम जितना आप पुश कर सकते हैं उतना आपको टेक डाउन कर लेना है विद द हेल्प ऑफ योर हीरोज़ एंड 1 गोइलम। आप जितना टेक ओवर कर सकते हैं। आप हीलर्स 1 या 2 हीलर्स, मैक्सिमम 2 हीलर यूज़ करके ले, एक रेज स्पेल यूज़ करें। अब उसके बाद आपके पास ऑप्शन ये है कि आपके पास सिर्फ 2 हील स्पेल है। 2 हील स्पेल है, बहुत है। एक स्वैग भी हो जाता है कभी कभी, बस एक का ही ज़रूरत पड़ती है। वो यहाँ पे मैं हील स्पेल नहीं भी यूज़ करता तो हो जाता। देखिए आप लोग, यहाँ पे हील स्पेल नहीं भी यूज़ करता तो ये कंपार्टमेंट डाउन हो जाता, बट मैंने यूज़ करना अच्छा समझा क्योंकि यहाँ पे किंग बच गया था, इसलिए किंग मैक्स लेवल का था तो मैंने यूज़ कर लिया। स्केलेटन्स भी बहुत सारे थे तो मैंने यूज़ कर लिया। अब देखिए, क्वीन की एबिलिटी बाकी है, पूरा पेस ख़त्म, फुल पेस ख़त्म। क्वीन की एबिलिटी बाकी है, नहीं भी यूज़ करता तो हो जाता, लेकिन फिर भी मैंने यूज़ किया। रिस्क नहीं लेना चाहिए बिकॉज इतना अच्छा वॉर हम लोगों ने लगाया है, उसमें रिस्क नहीं ले सकते हैं। और इस तरीके से मैंने क्वीन एबिलिटी पॉपअप की। यहाँ पे ये इसको डाउन करेगा, फिर इसको डाउन करके, ये तो डाउन हो चुका होगा तब तक, इसको डाउन करेगा। उसके बाद ये रिटर्न आएगा किंग पे, किंग को ख़त्म करेगा। तब तक हॉग इधर का रश मचा चुके होंगे। तो अब इसको एक 2 स्पीड में देख लेते हैं। काम खत्म है, क्लीन अप है सारा। सो लेट्स गो ऑन द अनदर अटैक, जो कि ये हॉक देख लिया आपने। अब मैं आपको दिखाता हूँ एक दूसरा अटैक 22 पे।
अगर आप इंडियन क्लैश कम्युनिटी को डिस्कॉर्ड पे ज्वाइन करना चाहते हो तो डिस्कॉर्ड लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर ज्वाइन कर लें। और हम ऐसे ऐसे और लाएंगे, ऐसे ऐसे अटैक्स स्ट्रेटजीज और लाते रहेंगे। साथ में ही अभी ये तो पार्ट 1 था TH9 का, TH10 का भी, TH11, TH12, TH13 सभी का बेस्ट वीडियो आपको नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएगा। लिंक भी आपको शायद डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँ बाद में, मतलब ऐड करके। दैट्स इट गाइस, थैंक यू। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें जितना हो सके। अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर करें भाई, ज़रूर करें। अभी आप लोगों की हेल्प की बहुत ज़रूरत है। तो दैट्स इट गाइस, बाय।